क्या आपको पता है, कुछ पक्षी धरती के मैग्नेटिक फील्ड को देख सकते हैं। मतलब ये उनके लिए एक सुपर पावर की तरह है, जिससे वे बिना जीपीएस के भी लंबी दूरी तय कर पाते हैं। अब समझो, अगर हमारा मोबाइल भी ऐसा मैजिक कर पाए तो हमें रास्ता भूलने की चिंता खत्म। अगर आपको ये फैक्ट मजेदार लगा तो लाइक करें और कमेंट में बताएं आपकी सुपर पावर क्या होती। मिलते हैं अगले शॉट में।